أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے قرآن مجید کے 12ویں پارے کی تفسیر مختصر تفسیر کرنے کے لیے ہم لوگ آج یہاں جمع ہوئے ہیں اور حاضر ہوئے ہیں شکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس کے اس بڑے پارے کی تفسیر کرنے کا اللہ نے موقع دیا ہے معزز سامعین حضرات جیسے آپ لوگ جانتے ہیں گزشتہ 11 درس الحمدللہ ہمارے ہوئے ہیں قرآن مجید کی مختصر تفسیر پر یہ 12ویں درس ہے اور یہ 12ویں درس 12ویں پارے ہی کے بارے میں ہے وہ 12ویں پارہ جس کا نام ہے وما من دابہ اس کا اردو معنی یہ ہوتا ہے ہر جانور ہر جاندار ہر چوپایا ہر چوپایا سبحان اللہ ہر جان رکھنے والی چیز زمین کے اوپر اس پارے کے اندر ٹوٹل 170 آیتیں موجود ہیں دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں پہلی سورت سورہ ہود اس پارے کے اندر ہے اس کی 5 آیتیں سورہ ہود کی پارہ نمبر 11 میں گزر چکی ہیں اور آج کے پارے کے اندر اس کی 118 آیتیں موجود ہیں ٹوٹل سورہ ہود میں 123 آیتیں موجود ہیں اس میں سے 5 آیتیں 11ویں پارے میں موجود ہیں پھر اسی کے ساتھ ساتھ ایک مشہور اور ماشاءاللہ بہترین سورت قرآن مجید کی سورہ یوسف اس سورت کی 50 پر 2 آیتیں الحمدللہ اس پارے کے اندر موجود ہیں اس طریقے سے کل ملا کر معزز سامعین حضرات اس پارے کے اندر 170 آیتیں الحمدللہ موجود جہاں تک پارے میں سرسری عناوین کا سوال ہے کیا کیا عنوان اس پارے کے اندر پیش کیے گئے ہیں سب سے پہلے سورہ ہود بذات خود ایک عنوان ہے کہ یہ سورت ایسی سورت جسے سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال سفید ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بال پک گئے بذات خود یہ ایک ٹاپک ہے پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر پہلی آیت کریمہ پارہ نمبر 12 کی پہلی آیت کریمہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین اس دنیا کے اندر ہر ایک جانور کا رزق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمے ہے رزق کی ذمہ داری ہر جاندار کی سمجھ رہے ہیں آپ ہر جان رکھنے والے کی اس کے رزق کی ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر لی ہے یہ پہلا مضمون ہے جس سے پارے کا آغاز ہوتا ہے دوسرا مضمون ہے اس پارے کے اندر بھی ایک مرتبہ اور اس سے پہلے کئی دفعہ الحمدللہ یہ مضمون گزر چکا ہے آج ایک مرتبہ اور آیا ہے قرآن مجید کا چیلنج قرآن مجید کی تحدی جس کو کہتے ہیں قرآن مجید کا تحدی جو قرآن مجید نے چیلنج دیا ہے پارہ نمبر 1 سے یہ چیلنج شروع ہوا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا باخدہ قرآن مجید کی آیت ہے ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا وہاں سے یہ چیلنج شروع ہوا تھا پارہ نمبر 1 سے یہ چیلنج شروع ہوا پھر اس کے بعد 11ویں پارے کے اندر بھی یہ چیلنج ام یقولون افترا قل فاتوا بسورۃ مثلہ وہاں بھی یہ چیلنج آیا ہے اور آج کے پارے کے اندر بھی آیت نمبر 13 میں یہ چیلنج موجود ہے ام یقولون افترا قل فاتوا بعشر سور مثلہ مفتریات ودعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید اللہ کا کلام نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی طرف سے پیش کیا ہے گھڑ لیا ہے تو پھر ان سے کہیے نا کہ ایسی 10 سورتیں لا کر کے دکھا دیں یہ چیلنج 15ویں پارے میں اور اچھے انداز میں آ رہا ہے ساری آیتوں کو سمیٹ کر انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کی مرضی سے انشاءاللہ تبارک و تعالی 15ویں پارے میں اس چیلنج کو آپ کے سامنے بیان کروں گا ساری آیتیں پڑھ کر کے تیسرے نمبر پر چوتھے نمبر پر اگر میں کہوں جہاں تک مضامین کا تعلق ہے 15 نمبر کی آیت
इस 15 नंबर की आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने एक पैगाम दिया है। पैगाम यह है, उनवान यह है इस आयत करीमा का कि जो भी इंसान इस दुनिया के अंदर कोई काम करता है, कोई अमल करता है और उसकी नीयत दुनिया की मोहब्बत हो, मन का न युरीदुल हयात दुनिया व जीनतहा, वो कोई भी अमल करे, वो नमाज पढ़े, वो रोजा रखे, वो जकात दे, वो हज करे, मगर उसके अंदर जो है दुनियावी चीजें, दुनिया के अंदर अगर वो कामयाबी चाहता है और दुनिया उसके मतमह नजर उसकी दुनिया है, तो उसका अंजाम क्या होगा, उसका अंजाम क्या होगा, ये आयत नंबर 15 के अंदर बताया गया है। आयत नंबर 40, आयत नंबर 25 से लेकर आयत नंबर 40 पर 9 तक करीब करीब अल्हम्दुलिल्लाह 25 आयतें एक बड़े जलीलुल कदर पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के बेटे बहुत अच्छे अंदाज, बहुत अच्छे अंदाज में पूरा वो नक्शा खींचा गया है, बाप का, बेटे का, बेटे के डूबने का नक्शा, माशाल्लाह। ये पांचवें नंबर पर ये टॉपिक को बयान किया गया है, एक बड़े पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी के कुछ वाकियात पेश किए गए हैं और उसमें हमारे लिए बहुत बड़ी इबरत रखी गई है। फिर आयत नंबर 114 बहुत बड़ी आयत करीमा है, दिलों को जिला देने वाली आयत करीमा, सुभान अल्लाह, दिलों को जिंदा करने वाली आयत है, समझ रहे हैं आप, मायूसी को दूर करने वाली आयत करीमा है। यह आयत इंशाल्लाह मैं पढ़ूंगा आपके सामने, अक्वाकिमिस्सलाता तरफ इन्नहर व जुलफम मिनल लैल इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, ये जो लफ्ज है अल्लाह तबारक व तआला का, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, नेकियां बुराइयों को धो देती हैं, अल्लाहु अकबर, नेकियां बुराइयों को मिटा देती हैं, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, मुख्तसर तफसीर में मैं कहूंगा आपके सामने इंशाल्लाह ताला। फिर इस सूरत के आखिर में आयत नंबर 120 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वकुल्लन नकुस्सु अलैक मिन अंबाइर रुसुल मा नुसब्बितु बिही फुआदक, अल्लाह ने बयान किया है कि जो वाकियात पेश किए जाते हैं कुरानी मजीद में, पैगंबरों के जो किस्से कुरानी मजीद में पेश किए जाते हैं, इन किस्सों को पेश करने का मकसद क्या है, कुरानी मजीद के वाकियात को क्यों पेश किया गया है, कुरानी मजीद के स्टोरीज को क्यों पेश किया गया है। आयत नंबर 120 में अल्लाह तबारक व तआला ने यह जवाब दिया है, सुभान अल्लाह। फिर उसके बाद वो बहुत प्यारी प्यारी सी सूरत सूरह यूसुफ शुरू होती है, उसकी 50 पर दो आयतें अल्हम्दुलिल्लाह इस पारे के अंदर मौजूद हैं और बेशुमार इबरतें हमारे अंदर हैं इस पारे के अंदर, अल्लाह ने हमारे लिए रखी हैं बेशुमार सबक, अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए इस सूरत के अंदर रखी है। इंशाअल्लाह तबारक व ताला जब यह सूरत आएगी हमारे सामने, मैं कुछ इबरतें आपके सामने कहूंगा। आज के पारे में कुछ चीजें बताई गई हैं सूरह यूसुफ के अंदर। सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला ने कहा, लकद काना फी यूसुफ व इखवती ही आयातुल लिस्साइलीन, यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई के किस्से में बड़ी निशानियां हैं सवाल करने वालों के लिए, यह किस्सा सवाल करने वालों के लिए बहुत सारी निशानियां हैं। अगर किस्सा बस किस्से के लिए पढ़ा जाए तो फिर वो मजा नहीं आएगा और वो इसका मतलब भी नहीं है और ये बयान करने का मकसद भी नहीं है। किस्सा इसलिए है ताकि हम इससे सबक लें, कुरान ने वही कहा है, सातवें नंबर की आयत है सूरह यूसुफ की, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाइयों के किस्से में पूछने वालों के लिए निशानियां हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, खानदान के एतबार से सबसे अफजल खानदान किसका है, शरीफ खानदान किसका है, हजरत यूसुफ के किस्से में बताया गया। तीसरी चीज, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से के अंदर यह बयान किया गया, तीन ख्वाब सूरह यूसुफ में पेश किए गए हैं, तीन ख्वाब सूरह यूसुफ में पेश किए गए हैं और यह कहा गया है ख्वाब और उनके अहकामात क्या हैं, ख्वाब और ताबीर के अहकामात क्या हैं, सुभान अल्लाह। फिर सूरह यूसुफ के अंदर एक लफ्ज जिक्र किया गया है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का, वही लफ्ज हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने भी कहा था, फसब्र जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून, हजरत याकूब ने उस वक्त कहा जब ये यूसुफ को लेकर गए अलैहिस्सलाम और वापस लेकर नहीं आए और खून के लदे हुए कपड़े लेकर के आए और झूठा खून लेकर आए, उस वक्त में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी जबान से इस लफ्ज को निकाला, फसब्र जमील, आज मुझे आपके सामने कहना है सब्र जमील किसे कहते हैं, सुभान अल्लाह, सब्र जमील किसे कहते हैं, अल्लाह अकबर। उसके बाद सूरह यूसुफ के अंदर जो चीज हमें मालूम करनी है वह चीज यह है, एक पैगंबर ने जो दावत दी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दावत को पेश किया गया है इन लफ्जों के साथ, एक नबी की दावत और दावत के अल्फाज को पेश किया गया है, अय मेरे कैद खाने के साथियों, या साहिब इस सिजन, अय मेरे कैद खाने के जेल के साथियों, अरबाब मुतफर्रिकून, मुझे जरा जवाब दीजिए,
अलग अलग रब बेहतर हैं, मुतफर्रिख परवरदिगार रब बेहतर हैं, अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, या फिर एक अल्लाह तबारक व तआला जो अकेला है और जो जबरदस्त है ये बेहतर है, या फिर हर चीज के लिए अलग अलग माबूद बेहतर हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दावत का एक लफ्ज है जो हजरत यूसुफ ने जेल में कैद खाने में अपने साथियों के सामने कहा था, दावत नबी कैसे होती है, सुभान अल्लाह इसमें पेश की गई है। फिर आखिर में जैसे मैंने कहा तीन ख्वाब हैं, एक ख्वाब तो यह है हजरत यूसुफ ने देखा था अलैहिस्सलाम 11 सितारे एक सूरज एक चांद वाला ख्वाब है, दूसरा ख्वाब है दो कैदियों ने देखा था सुभान अल्लाह, और तीसरा ख्वाब आखिर में इस पारे के आखिर में खुद वक्त के बादशाह ने देखा, सात मोटी मोटी गायियां सात दुबली पतली गायियां इस ख्वाब को देखा, और अल्हम्दुलिल्लाह जब ताबीर हजरत यूसुफ से मिली ख्वाब की ताबीर, जब बुला भेजा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि लेकर आओ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक आदमी को भेजा तो हजरत यूसुफ की जबान से यह लफ्ज निकलता है इल इरजा इला रब्बिक फसअलहु मा बालु निस्वति लाती कत्तअना अयदीहुन, वापस जाओ, जो दाग मेरे दामन पर लगा हुआ है, जो बदनामी मेरे दामन पर लगी हुई है, सुभान अल्लाह मैंने कोई गुनाह नहीं किया है और मुझे कई साल तक मुझे कैद खाने में रहना पड़ा है, सबसे पहले इस मसले को हल करो उसके बाद मैं कैद खाने के बाहर निकलूं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इस मौके पर इरज इला रब्बिक फसअलहु मा बालु निस्वतिल्लाती कत्तअना अयदीहुन इन रब्बी बिकैदिहिन अलीम, इस मौके पर हमारे नबी ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीफ में एक हदीस बयान की है। यह आखिरी बात है सुभान अल्लाह। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों और बुजुर्गों, जैसे आपने सुना मजामीन मुख्तसर तौर पर इस पारे के अंदर क्या क्या मजामीन अल्हम्दुलिल्लाह पेश किए गए हैं, मैंने आपके सामने कहने की कोशिश की है। चलिए मुहतरम दोस्तों अभी मुख्तसर तफसीर पर आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले इंशाअल्लाह तबारक व ताला इस सूरत के बारे में हम बात करते हैं, इस सूरत के ताल्लुक से जिसका नाम सूरह हूद है और इसके अंदर 123 आयतें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। पारा नंबर 11 के अंदर 5 आयतें मौजूद हैं और पारा नंबर 12 के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 118 आयतें मौजूद हैं। सबसे पहले इस सूरत के ताल्लुक से अहादीस में क्या कहा गया है पहले उसे हम मालूम करते हैं, सूरह हूद के बारे में और क्यों कहा गया है, अहादीस में क्या कहा गया है, और दूसरा लफ्ज है अहादीस में ऐसा क्यों कहा गया है। सबसे पहली हदीस इस तरीके से आपके सामने है, अन इकरिमा قال قال ابو بكر رضي الله عنه سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شيبك قال شيبتني هود والواقع وعما يتساءل واذا الشمس كورت سبحان الله। الاحاديث الصحيحه के अंदर हदीस मौजूद है सुभान अल्लाह। हदीस के रावी इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह रावी हदीस हैं और शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को सही करार दिया है। हदीस का तर्जुमा यह है इकरिमा कहते हैं قال ابو بكر हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा सअल तो रसूल अल्लाह, अबू बकर सिद्दीक हजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर रहे हैं, मा शय्यबक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको किस चीज ने बूढ़ा कर दिया, आपको किस चीज ने बूढ़ा कर दिया। बाज़ रिवायतों में आता है आपके कनपट्टियों के बाल सफेद हो गए थे, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा शिबता या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बूढ़े हो गए हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दे रहे हैं अबू बकर सिद्दीक को शय्यबतनी हूद वल वाकिया वअम्मा यतसाअलून वइज़ अश-शम्स कुव्विरत, मुझे बूढ़ा कर दिया। सूरह हूद ने पहला नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले रहे हैं, मुझे बूढ़ा कर दिया सूरह हूद ने, और फिर अल्लाह के नबी कहते हैं मुझे सूरह वाकिया ने बूढ़ा कर दिया, मुझे अम्मा यतसाअलून ने बूढ़ा कर दिया, मुझे इधर शम्स कुव्विरत ने बूढ़ा कर दिया। एक रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मुझे सूरह हूद ने बूढ़ा कर दिया, वाकिये ने बूढ़ा कर दिया, सूरह मुरसलात ने बूढ़ा कर दिया, अम्मा तसालून ने बूढ़ा कर दिया, और वहीद शम्स कुव्विरत ने बूढ़ा कर दिया। और फिर रिवायतिन एक रिवायत में अल्लाह के नबी कहते हैं हूद व अखवातुहा, सूरह हूद और उसकी बहनों ने मुझे बूढ़ा कर दिया। अल्लाह अकबर, सूरह हूद और उसकी बहनों ने मुझे बूढ़ा कर दिया। समझने की बात है मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, समझने की बात है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना बड़ा लफ्ज़ कह रहे हैं, इसमें कितनी गहराई है, इसमें कितनी गहराई है और कितना वजन इस बात के अंदर मौजूद है। अब सोच के देखिएगा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरानी मजीद की इन सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया है। इस कदर फिक्र है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इस कदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनहमिक हो जाते हैं इन सूरतों के अंदर। और इस सूरत के अंदर आखिर क्या ऐसा माना बयान किया गया है कि अल्लाह के नबी इतना गौर किए आप कहने पर मजबूर हो गए कि ये सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया। अल्लाह अकबर। देखिए आदमी के जो बाल हैं उमूमी तौर पर दो वजह से पकते हैं, सफेद होते हैं, अहले इल्म का यही मानना है। पहली वजह उम्र से सफेद होते हैं,
और दूसरी एक वजह है फिक्र से सफेद होते हैं। आदमी जितना सोचता है, गौर फिक्र करता है सुभान अल्लाह, उस कदर ज्यादा अल्लाह अकबर सफेद हो जाते हैं बाल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो बनाया था जी, सहाबा इकराम कहते हैं आपके सर और आपकी दाढ़ी के अंदर ज्यादा सफेद बाल नहीं थे, मगर जो बाल सफेद हुए थे उसकी वजह अल्लाह के नबी बयान फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सफेद होने की वजह यह है अल्लाह के नबी इस कदर गौर फिक्र करते थे, फिक्र करते थे। इन सूरतों के अंदर हमें भी करना चाहिए, बताने का मकसद यही है, हमें भी करना चाहिए, हमें भी करना चाहिए, हमें भी इन सूरतों में गौर करना चाहिए। अहसनुल बयान के अंदर कुछ लफ्ज लिखे हुए हैं, अमानतदारी से मैं तुम्हारे सामने वो लफ्ज पढ़ता हूं। इस सूरत में भी उन कौमों का तस्किरा है, इस सूरत में उन कौमों का तस्किरा है। अहसनुल बयान के मुसन्निफ हाफिज सलाहुद्दीन साहब लिखते हैं, इस सूरत के अंदर उन कौमों का तस्किरा है जो आयत इलाही और पैगंबरों की तकजीब करके, वह कौमें जिन्होंने अल्लाह की आयतें और पैगंबरों को झुटला कर अजाब इलाही का नशाना बनी, अल्लाहु अकबर, नशाना बनी, और तारीख के सफहात से या तो हरफ गलत की तरह मिट गई या औराक तारीख में इबरत का नमूना बनकर रह गई। अल्लाहु अकबर, क्या लफ्ज अल्फाज हैं। मेरी सारी बातों को इन्होंने दो लाइन में पेश कर दिया है, इन्होंने दो लाइन में पेश कर दिया है। कितनी अच्छी बात ये कह रहे हैं कि ये पूरी सूरत के अंदर, इस पूरी सूरत के अंदर उन कौमों का अल्लाह ने जिक्र किया है जिन्होंने अल्लाह की आयतों को और पैगंबरों को झुटलाया और अल्लाह के अजाब का नशाना बनी। फिर उनका अंजाम क्या हुआ? या तो तारीख के सफहात से वो हरफ गलत की तरह मिट गई, हम जानते भी नहीं है क्या क्या हो गई वो, या फिर आज अगर मौजूद है तो तारीख में इबरत का नमूना बनकर मौजूद है। बड़ी अच्छी बात कह रहे हैं हाफिज सलाहुद्दीन साहब। ये पहला टॉपिक है, पहली चीज है जो मुझे और आपको ये दावत दे रही है, अल्लाह का कलाम जो है, ये अल्लाह का कलाम गौर व फिक्र करने वाला, फला है तदब्बरुन अल कुरान, तदब्बर वाला कलाम है। मुझे गौर करना चाहिए, आपको गौर करना चाहिए और रोना चाहिए जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर करते थे, फिक्र करते थे, और आयतों को अपने ऊपर ढालना चाहिए। ये गुनाह मेरे अंदर पाया जाता है, ये जैसे सहाबा इकराम किया करते थे। दूसरा टॉपिक आज जो आपके सामने मुख्तसर तफसीर में मुझे बयान करना है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين। तर्जमा सुन लीजिए, जमीन पर चलने फिरने वाले जितने जानदार हैं सबकी रोजियां अल्लाह तबारक व तआला पर हैं, जमीन पर चलने फिरने वाले जितने जानदार हैं सबकी रोजियां अल्लाह तबारक व तआला पर हैं। ويعلم مستقرها ومستودعها, वही उनके रहने सहने की जगह को भी जानता है और उनके सौंपे जाने की जगह को भी जानता है। सब कुछ एक वाज़ह किताब में मौजूद है। अल्लाहु अकबर। तर्जमे से आपको अंदाजा हो गया होगा इसके अंदर क्या माना बयान किया गया है। जमीन पर चलने फिरने वाले जितने भी जानदार हैं, उमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज, जितने भी जानदार, जरा मैं इसकी तफसीर अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज में पढ़ना चाहता हूं। अखबर तआला, अल्लाह तबारक व तआला खबर दे रहा है, अन्नहु मुतकफ्फिलुन बिअरज़ाक़िल मखलूक़ात, कि अल्लाह तबारक व तआला मखलूक के रिज्क का वो जिम्मेदार है। अल्लाह तबारक व तआला कफील समझते हैं, कफील सऊदीया जाने वाले तो बड़े अच्छे अंदाज में समझते हैं इसे। अल्लाह तबारक व तआला मुतकफ्फिल है, अल्लाह ने जिम्मेदारी ली है, किस चीज की? मखलूक को रिज्क पहुंचाने की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली है। मिन साइरी दवाब बिल अर्ज, जमीन के हर दाबुन, कहते हैं जो लफ्ज जिक्र किया गया है, दब या दिब एक लफ्ज है, जमीन में अपने पेट से जो चलते हैं परिंद, जो जानवर पेट के बल चलते हैं, छोटे छोटे जानवर, उनसे लेकर मिन दवाब बिल अर्ज, छोटे छोटे कीड़ों से लेकर, सगीरी हा वो कबीरी हा, बहरी हा वो बर्री हा, समंदर के जानवर हो या फिर खुश्की के जानवर हो, वो चरिंदे हो, वो परिंदे हो, वो इंसान हो, कोई भी हो, सबको रिस्क पहुंचाने की जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने ऊपर ली है। सुभान अल्लाह, पहला लफ्ज है आयत का। दूसरा लफ्ज है आयत का, वयअलम मुस्तकर्रहा व मुस्तौदाहा, रहने की जगह को भी अल्लाह ही जानता है। सुभान अल्लाह, यह आदमी पैदा होगा जिंदगी यहां बसर करेगा, आदमी पैदा होगा फला मुल्क में जिंदा रहेगा, खाएगा पिएगा दूसरे मुल्क में, फिर उसके बाद तीसरा लफ्ज है वह मुस्तौदाहा, सौंपे जाने की जगह को भी अल्लाह ही जानता है। रहने सहने की जगह को अल्लाह जानता है, दूसरा लफ्ज है इस आयत का, और तीसरा लफ्ज है सौंपे जाने की, यानी इसको कहां दफन किया जाएगा। अल्लाहु अकबर, कहां मौत इसको आएगी और इसकी तदफीन कहां होगी। ये सारी चीजें इस वक्त अल्लाह तबारक व ताला के इल्म में है, सुभान अल्लाह, और ये सारी चीजें अल्लाह तबारक व ताला ने एक वाज़ह किताब के अंदर रखा है जिसका नाम लोहे महफूज है।
सब महफूज है, लिख दिया गया है। तीन बातें इस आयत में बताई गई हैं मुअज़्ज़ज़ सामीन। पहली बात है रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह पर है, दूसरी बात है इंसान कहाँ जिएगा, कहाँ घर बनाएगा, ये अल्लाह के इल्म में है, सुभान अल्लाह। तीसरी चीज बताई गई है ये मरेगा कहाँ, इसको कहाँ दफन किया जाएगा, ये भी अल्लाह तबारक व तआला के इल्म में है। जब ये सारी चीज़ें इसके ताल्लुक से पहले मैं सही बुखारी की एक हदीस अब भाइयों के सामने पढ़कर बात आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूँ। सही बुखारी रावी हदीस इब्ने मसूद हैं रजी अल्लाह अन, वो कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब माँ के पेट में बच्चा 40 दिनों का रहता है, अरबईन यौमन, जब माँ के पेट में बच्चा 40 दिनों का रहता है, एक फरिश्ते को अल्लाह तबारक व तआला भेजता है और वो फरिश्ता चार चीजें लिख देता है, सुभान अल्लाह, चार चीजें वो फरिश्ता लिख के चला जाता है। एक उसका रिस्क लिख देता है, उसकी उम्र लिख देता है, अजल जिसको कहते हैं, और उसका ये भी लिख देता है कि मौत कहां आएगी, तीसरी चीज, और चौथी चीज ये भी लिख देता है अशकीयुन अम सईदुन, ये बच्चा बड़ा होकर नेक बनेगा या बड़ा होकर बुरा बनेगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। चारों बातें लिख दी गई हैं, कब, जब वो मां के पेट में 40 दिन का था। याद रखिएगा मुसलमानों, अल्लाह पर ईमान रखने वालों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखने वालों, याद रखिएगा जो हमारी तकदीर में लिखा हुआ है हमें उतना ही मिलेगा, उससे बढ़कर नहीं मिलेगा, उससे बढ़कर नहीं मिलेगा। इसका यह मतलब हरगिज नहीं कि हमें मेहनत नहीं करनी चाहिए, हमें मेहनत करनी चाहिए। कुरान मजीद भरा पड़ा है वब तगु मिन फ़ज़लिल्लाह, जाओ अल्लाह का रिज़्क तलाश करो, फ़ैज़ा क़ुज़ियतिस सलातु फ़ंतशिरु, जाओ फैल जाओ अल्लाह की जमीन में, ये है आयतें। मेहनत करने के बाद जो हाथ में आता है ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि मुझे कम क्यों आ रहा है, उसको ज्यादा क्यों आ रहा है, ये मेरी तकदीर में इतना ही लिखा हुआ है, सुभान अल्लाह। मेहनत मुकम्मल करे और मेहनत करने के बाद जो हाथ में आता है उसके ताल्लुक से यकीन माने, अल्लाह ने इसी में मेरे लिए भलाई रखी है और यह मेरे तकदीर में लिखा हुआ है, सुभान अल्लाह। और दूसरी बात याद रखो, उस पर ईमान भी रखो, उस पर अकीदा भी रखो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जैसे आदमी, तबरानी की सही हदीस है, जैसे आदमी अपनी मौत से भाग नहीं सकता, सारी दुनिया में भागता रहेगा तो मौत उसे आकर के रहेगी, उसी तरीके से अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी इंसान अपने रिस्क से भी भाग नहीं सकता। अल्लाहु अकबर, उसका रिस्क उसे मिल के रहेगा, वो जहां भी जाएगा रिस्क उसे उसका रिस्क उसके पीछे पीछे जाएगा। ये सब सही हदीसें हैं। जब हमारे दीन में रिस्क के बारे में, रोजी के बारे में इतनी अच्छी तालीमात हमें दी गई हैं, ये बताया गया है कि रोजी तुम्हारे हाथ में नहीं है, रोजी अल्लाह के हाथ में है। यहां एक और चीज भी मैं आपके हवाले करना मुनासिब समझता हूं, जी हां, वो कर मैं बात आगे लेकर जाऊंगा इंशाल्लाह तबारक व ताला, एक बड़ी बात आपके हवाले करूंगा इंशाल्लाह तबारक व ताला। जब सब कुछ तय है मेरे भाइयों, सब कुछ तय है, तो मेरी और आपकी जिम्मेदारी ये बनती है कि जो हलाल तरीका हमारे रब ने हमें दिया है इस रिस्क को तलाश करने का, हम वही हलाल तरीके पर चलने की कोशिश करें। जब तय है सारी चीजें, अब गौर से देखिए, दुनिया को देखिए, आयत को देखिए, आयत कितनी वाजह है अल्हम्दुलिल्लाह। और एक चीज जहन में रखें, जहन में रखें, अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमारे रिस्क में बरकत अता फरमाए, समझ रहे हैं आप मेरी बात, अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमारे रिस्क में बरकत अता फरमाए, एड़ी चोटी का जोर लगा दीजिए, कुछ भी होगा नहीं, अल्लाह जो चाहेगा वही होगा, अल्लाह जो चाहेगा वही होगा। और अल्लाह तबारक व ताला ने कहा है ये काम करो, ये काम करो, ये काम करो, मैं तुम्हारे रिस्क में बरकत दूंगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सबसे पहली चीज आप भाइयों के सामने ये मैं बताना चाहता हूं, अरबी में लफ्ज पढ़ूंगा, फिर आपके सामने मैं कहूंगा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सदका व बयना, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, बूरी का लहुमा फी बैइहिमा, ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज है। अगर आदमी सच्चाई से काम करे और तबीइन से काम करे, वाजह करके चीजों को बेचे, सुभान अल्लाह, कोई चीज छुपाए नहीं, अल्लाह तबारक व तआला उसकी बरकत, उसकी तिजारत में अल्लाह बरकत देगा। बरकत आ गई, दो चीजें बताई गई, सिद्क हो मुसलमानों, तुम्हारी पहचान ये हो, मुसलमानों तुम्हारी पहचान ये हो कि मुसलमान वो होता है जो मर जाएगा मगर झूठ नहीं बोलेगा। अल्लाह अकबर। मुसलमानों दूसरी बात ये बताई गई है तबीइन हो, अंदर कुछ और बाहर कुछ और नहीं, वाजह, अंदर भी है बाहर भी।
दौर था ये, अल्हम्दुलिल्लाह एक दौर था, मुसलमानों की पहचान ये थी कि ये आदमी साइबरो सुल्लाह जी कन्नड़ में क्या बोलते हैं, ये झूठ नहीं बोलेगा। रात के 12 बजे 1 बजे कभी किसी स्टेशन पर कोई उतरता डरता तो कहता भाई किसी दाढ़ी वाले को देखो, इसके साथ अगर हम जाएंगे सुभान अल्लाह ये पूरे इत्मीनान से सेफ्टी से हिफाजत से हमें ले जाकर के पहुंचाएगा हमारे मकाम तक, ये हमारे बारे में अकीदा था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हमारी अपनी गलतियों से हमारी पहचान हमने बदल ली है भाइयों, हमारी पहचान हमने बदल ली है। तीसरी चीज सिद्क और तबईन के बाद अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तिजारत में बरकत चाहते हो, रिस्क में बरकत चाहते हो, बात रिस्क की चल रही है, पारा नंबर 12 की पहली आयत पर हम अल्हम्दुलिल्लाह गुफ्तगू कर रहे हैं सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इन्नमा तुरज़कून बिज़ुआफाइकुम, इन्नमा तुरज़कून बिज़ुआफाइकुम, ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज है। घर में जो बुजुर्ग होते हैं, बूढ़े लोग होते हैं, माँ बाप होते हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हें रिस्क उनकी वजह से दिया जाता है। मैं पाल रहा हूं हमारा अम्मी, ना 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 ना, गलत कह रहे हो, गलत कह रहे हो, कोई बेटा नहीं देखा, मैं ही देखा ना, हमारी जो गुफ्तगू होती है हदीस से कहती है नहीं, उनके तुम्हारे घर में रहने की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हारे लिए रिस्क के दरवाजे अल्लाह ने खोल दिए। इन्नमा तुरज़कून बिज़ुआफाइकुम, कमजोर लोग कभी अल्लाह के लिए, मेरी गुजारिश है 15वें पारे में भी ये बात आ रही है, मैं वहां भी कहूंगा आपसे, अल्लाह के लिए अपने घर के बूढ़े मां बाप को मत निकालो बाहर, अल्लाह के लिए उनसे तुम्हें रिस्क दिया जाता है। चौथी बात, रिस्क में बरकत अगर हम चाहते हैं, बात रिस्क की चल रही है, वमा मिन दाबतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिस्कुहा, इसकी बात चल रही है। चौथी बात आप भाइयों से मैं कह दूं, मन अहब्बा युबसत लहू फी रिस्कही व युनसा लहू फी अथरही फलयसिल रहिम, रवाहु तिर्मिजी, सही तिर्मिजी की हदीस है। जिस मुसलमान को यह बात पसंद हो, हमारे नबी कहते हैं युबसत लहू फी रिस्कही, उसके रिस्क में, उसके रिस्क में कुशादगी हो, इसे इतना रिस्क मिले कि खुद खाए, अपनी औलाद को खिलाए, अपनी बीवी को खिलाए, खानदान वालों को खिलाए, अल्लाह कुशादगी दे, रिस्क ज्यादा दे, ज्यादा पैसा दे, अल्लाहु अकबर जी, तो उसे अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसे चाहिए कि वो रिश्तेदारियों को जोड़ना शुरू करे। रिश्ते को जोड़ने की बरकत यह है कि अल्लाह तबारक व तआला रिस्क बढ़ाएगा, अल्लाह बुरी मौत कभी नहीं देगा उसे, अल्लाहु अकबर। भाइयों बात मुख्तसर तफसीर ही में है, इसीलिए मैं बात यहां खत्म करता हूं। रिस्क बड़ा अहम मसला है, सारी दुनिया आकर इसी में रुक गई है, मादियत मादियत मादियत, सुभान अल्लाह। पढ़कर क्या बनोगे, ये बनूंगा इतनी तनख्वाह मिलेगी, पढ़कर क्या करोगे, ये करूंगा इतनी, नहीं नहीं, तालीम कभी रिस्क के लिए नहीं, रिस्क अल्लाह के हाथ में है। कई लोग हैं जो जाहिल हैं सुभान अल्लाह, आज उनके अंडर में बहुत सारे इंजीनियर काम कर रहे हैं, हमारी आंखों से हम देख रहे हैं सुभान अल्लाह। अगर इल्म की बुनियाद पर रोजी तकसीम होती तो फिर वो जाहिल क्यों बास होता, ऐसा नहीं है मेरे भाई, वो अल्लाह तबारक व तआला है, रज़्ज़ाक वो है, वो तकसीम करता है। इसके अंदर एक और बात जो बताई गई है, मुस्तकर और मुस्तौदा, कितना अच्छा लफ्ज है ये रहेगा कहां और इसे सुपुर्द कहां किया जाएगा, इसके रहने सहने की जगह कौन सी है और इसे सुपुर्द किए जाने की जगह कौन सी है। वाकईतन इस आयत को जब हम देखते हैं और हम देखते हैं कि लोग कहां से कहां जाते हैं, कोई हज में जा रहा है वहां इंतकाल हो जा रहा है, कोई मदीने में हो जा रहा है, कोई किसी और एयरपोर्ट में ट्रांजिट यहां से उतरा किसी और जगह चढ़ना है, बीच में इंतकाल हो जा रहा है, कैसे कैसे इंतकाल लोग होते हैं, इस मसले पर हमें गौर करने की जरूरत है। वाकईतन अल्लाह ही बेहतर जानता है कि आदमी कहां सुपुर्द किया जाएगा। बस अल्लाह से ये दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व ताला जब भी हमें सुपुर्द करने का मौका अल्लाह आए, अल्लाह हुस्ने खातिमा अता फरमाए, ये जरूर दुआ कीजिएगा। तीसरा मौजू अल्हम्दुलिल्लाह आज जो बयान किया गया है आज के इस पारे के अंदर, बड़ा ही अहम मौजू है। आयत नंबर 15 और आयत नंबर 16 है सूरह हूद के अंदर, सुभान अल्लाह, सूरह हूद की ये दो आयतें हैं। इस आयत में सबसे पहले मैं आयत पढ़ता हूं, इसका तर्जमा करता हूं और इस तर्जमे के बाद हजरत अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने जो कहा है इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के हवाले से उस कौल को पढ़ता हूं, फिर उसके बाद इसमें निकलने वाली जो बातें हैं वो आपके सामने इंशाल्लाह मैं पेश करने की कोशिश करता हूं। आयत सुनिएगा, मन काना युरीदुल हयात अद्दुनिया वज़ीनतहा, जो भी इंसान दुनिया की जिंदगी चाहता है और इसकी जीनत को चाहता है, दुनिया की खूबसूरती को चाहता है, नुवफ्फी इलैहिम आमालहुम फीहा,
उसके सारे आमाल का बदला हम उसे इसी दुनिया में दे देते हैं। वो हम फीहा ला युबखसून उलाइकल लजीना लैसा लहुम फिल आखिरति इल्ला नार, ऐसे ही लोग हैं जिनके लिए आखिरत में सिवाय आग के कुछ नहीं है। वहबितु मा सनऊ फीहा, जो भी इन्होंने किया है इस दुनिया में सब गारत हो जाएगा। वह बातिलु मा कानू यअमलून, और इनके सारे आमाल बतल हो जाएंगे, बातिल हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। सुभान अल्लाह, दो आयतें हैं। क्या माना है आयत का? अन इब्न अब्बास इन फी हाज़िहिल आया, इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा इस आयत की शरह बयान कर रहे हैं। इन अहल रिया युतून बिहसनातिहिम फिद दुनिया वज़ालिका अन्नहुम ला युज़लमून नक़ीरा, बेशक जो लोग रियाकार हैं, सबसे पहले यह आयत किसके बारे में है? रियाकार लोगों के बारे में है, दिखावा करने वाले लोगों के बारे में है। सुभान अल्लाह, तो कहते हैं कि दुनिया ही के अंदर उनको नाम दे दिया जाएगा, कौन भाई ये नमाजी है, कौन है ये हाजी साहब है, कौन है ये फला है। वज़ालिका अन्नहुम ला युज़लमून नक़ीरा यकूलु मन आमिला सालिहन इल्तिमासद दुनिया, जो भी दुनिया उसका मत में है नजर और उसका मकसद, उसका टारगेट दुनिया हो, सौमन रोजा रखे, और सलातन या नमाज पढ़े, और तहज्जुदन या बिल्लैल या रात में उठकर तहज्जुद पढ़े। ला यअमलुहु इल्ला इल्तिमासद दुनिया, वो अमल इसलिए कर रहा है ताकि यह सारी चीजों से उसकी दुनिया बन जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। यकूलुल्लाह उफीहि अल्लज़ी उल्तुमिस फी दुनिया बिलमसाबा वहबित अमलहु अल्लज़ी, कहते हैं इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, दुनिया जिस मकसद से उसने इस काम को किया है, इस दुनिया में उसे दे दिया जाएगा, आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। सुभान अल्लाह। मुफस्सिरीन इस आयत, इन दो आयतों की शरह में एक बड़ी अच्छी बात बयान कर रहे हैं, मेरे और आपके लिए बहुत इबरत है इस बात के अंदर। कहते हैं तीन चीजें ऐसी हैं दुनिया में जो इंसान को गुनाह करने पर उभारती हैं, बिलखसूस मुसलमान को इस पर गौर करने की जरूरत है कि हम गुनाह क्यों करते हैं। इस आयत की शरह में कहते हैं तीन चीजें ऐसी हैं जो इंसान को गुनाह करने पर उभारती हैं। अल्लाह तबारक व तआला मेरी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला आप भाइयों और बहनों की हिफाजत फरमाए। एक चीज तो इस आयत से निकल के आ रही है, उसी की शरह में मुफस्सिरीन ने लिखा है इसको, एक चीज है हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत इंसान के अंदर रच बस गई है, इंसान के अंदर बैठ गई है, ये दुनिया की मोहब्बत है। सुभान अल्लाह, ये इंसान को उभारती है गुनाह करने पर, पहली चीज। सुभान अल्लाह। दूसरी चीज जो मुफस्सिरीन ने लिखा है वह है नफ्स अम्मारा, हमारे अंदर एक नफ्स है जिसे कहते हैं नफ्स अम्मारा, जो इंसान को गुनाह करने पर उभारता है। सुभान अल्लाह, ये दूसरी चीज है, हम हार जाते हैं उस नफ्स से लड़ने में। तीसरी चीज जो इंसान को गुनाह करने पर उभारती है, जो हर इंसान के अंदर रखी गई है, उसका नाम है करीन। सही मुस्लिम की हदीस है, मा मिनकुम, अल्लाह के नबी का लफ्ज है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई शख्स ऐसा नहीं है दुनिया में जिसके साथ करीन मौजूद नहीं हो। वह अंत या रसूल अल्लाह, साहबा ने सवाल, आप भी नहीं है? अल्लाह के नबी ने कहा नहीं, मैं भी, मेरे साथ भी करीन है। करन कहते हैं सींग को, समझते हैं, जो हमेशा लगी हुई रहती है। करीन कहते हैं एक ऐसा शैतान जो एक लम्हे के लिए भी इंसान से दूर नहीं होता, उसके साथ लगा हुआ है। उसी के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मजरद दम रगों में खून जैसे दौड़ता है, वैसे यह शैतान दौड़ता है। अल्लाह अकबर। अब ये तीन चीजें हमारे साथ लगी हुई हैं, इंसानों के साथ लगी हुई हैं, ये तीनों चीजें हमें गुनाह पर उभार रही हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक जमाना आएगा, दुनिया की सारी कौमें उम्मत मुस्लिमा पर ऐसे टूट पड़ेंगी जैसे एक भूखा प्यासा आदमी। आप समझ सकते हैं रमजान से बेहतर ये मिसाल कहां मिलेगी? आप इफ्तार के वक्त में पानी की जैसी प्यास होती है, आप देखिएगा कैसे आदमी लपकता है, एक भूखा प्यासा आदमी खाने के बर्तन की तरफ लपकता है। यह मिसाल अल्लाह के नबी ने दी। इसी तरीके से सारी दुनिया मुसलमानों को मारने के लिए लपकेगी। यूशिकुल उमम अंतदा अलैकुम, ये अल्लाह के रसूल के अल्फाज हैं। करीब है कि उम्मतें, जमातें, दुनिया के लोग टूट पड़ेंगी तुम पर, जैसे कि एक भूखा आदमी बर्तन पर टूट पड़ता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी क्या मुसलमान कम रहेंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं नहीं नहीं, बहुत बड़ी तादाद होगी। गुस्सा उनका गुस्सा इस सैल, समंदर में जैसे कभी ज्यादती के लिए मिसाल दी जाती है, समंदर के झाग के बराबर रहेंगे जो कफ आता है। मगर मुसलमान इतनी बड़ी तादाद में होने के बावजूद
मुसलमानों में एक बीमारी आ जाएगी, उसका नाम होगा वहन। सहाबा ने पूछा उमल वहन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल वहन क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुब्बुद दुनिया, यही आयत, इसीलिए मैंने यह हदीस पढ़ी। मुसलमानों के मरने की वजह, जिल्लत की वजह, अल्लाह के नबी फरमाते हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत जब मुसलमान में घुस जाएगी और मौत की नफरत आ जाएगी तो फिर सारी दुनिया मुसलमानों पर टूट पड़ेगी। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के रसूल ने कहा, अबू दाऊद की हदीस है, सही हदीस है, हजरत सौबान रावी हदीस है, सुबहान अल्लाह, दुनिया की मोहब्बत, आदमी आलिम भी मर रहा है दुनिया की मोहब्बत। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आज मेरी तकरीर को किसी ने पसंद नहीं किया, आज हमने जुमा दिया, जुमा देने के बाद बाहर निकले, किसी ने भी नहीं कहा भाई आज की तकरीर अच्छी थी, नहीं जी। आदमी आलिम भी बन रहा है, कारी भी बन रहा है, लोग ये कहें कि भाई सारे बेंगलोर में इनकी किरत सबसे अच्छी है, क्या मिला भाई? दुनिया, यहां भी दुनिया, इल्म से दुनिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान तीन किस्म के लोग पढ़ते हैं, कुरान तीन किस्म के लोग, एक पढ़ता है मोमिन, एक पढ़ता है फाजिर, और एक पढ़ता है मुनाफिक। सुबहान अल्लाह। मैं सारे लोगों से गुजारिश करता हूं, नहीं कहूंगा मैं, बहुत दिन हो गए मुझे ऐसा कहकर, मैं नहीं कहूंगा, आप भाइयों से मैं गुजारिश करता हूं ये किस किस के बारे में नबी ने कहा, ये मेरे तरफ से होमवर्क है, आप देख कर आइए इंशाल्लाह ताला। जो लोग भी इसको देख रहे हैं, मैं सबसे गुजारिश करता हूं, देखिए नबी ने कहा कुरान के बारे में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन, मुनाफिक और फाजिर, एक ही कुरान है मगर पढ़ने वाले तीन अलग अलग लोग हैं, अलग अलग हिसाब से उनको सवाब दिया जाएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। दुनिया तो घुस गई है, रच गई है, बस गई है, सुबहान अल्लाह। मस्जिद की कुर्सी के लिए जी केस चलता है कोर्ट के अंदर, मैं बड़ा बनूंगा, मैं बड़ा बनूंगा। अल्लाहु अकबर। मदारिस के केस कोर्ट में चलते हैं, दुनिया हर जगह रच बस गई है। हमारे काम अल्लाह ताला हमें, ये पहली चीज है, हमारी बर्बादी की वजह भी यही है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व ताला हमें उतनी दुनिया दे जितनी दुनिया से हमारी आखिरत संवर सकती है। सुबहान अल्लाह। दूसरी चीज जो मैं कहना चाहूंगा, शैतान नफ्स अम्मारा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहते हैं, اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي, اے اللہ میرے نفس کے شر سے میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں۔ اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہیے, ہمیشہ دعا کرتے رہیے۔ سبحان اللہ, سبحان اللہ۔ کتنی اہم آیت ہے, 15ویں نمبر کی آیت اور 16ویں نمبر کی آیت, کتنا اچھا معنی اس میں بیان کیا گیا ہے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیں اس کے بعد 25 آیتیں, سبحان اللہ, ایک نہیں دو نہیں مکمل 25 آیتیں حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں بیان کی گئی ہیں ان لفظوں کے ساتھ۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, آئندہ بھی حضرت نوح علیہ السلام کا ترجمہ آ رہا ہے, ان کا ٹاپک آ رہا, بلکہ میں آپ کے سامنے کہوں تو ایک مکمل پوری سورت سورہ نوح کے نام سے پارہ نمبر 29 میں آنے والی ہے, وہاں میں تفصیلی گفتگو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس جلیل القدر بڑے پیغمبر کے بارے میں کہنا چاہوں گا۔ مگر ایک چیز جو یہاں پر مجھے کہنی ہے وہ کہہ کر میں بات آگے لے کر جاتا ہوں انبیاء علیہ السلام کے بارے میں۔ وہ چیز یہ ہے, نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی اور اس کشتی کے اندر سارے جانوروں کو جن کا حکم اللہ نے دیا تھا انہوں نے لے لیا۔ لوگوں نے مذاق اڑایا کشتی کا, میں سارا نہیں کہہ رہا ہوں, بس چھوٹی سی ایک بات کہہ رہا ہوں, کشتی کا مذاق اڑایا گیا کہ کشتی کہاں چلے گی, یہ ریگستان میں کشتی چلے گی, ریت کے اوپر چلاؤ گے اس کشتی کو۔ سبحان اللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا انا نسخر منکم کما تسخرون, آج تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو, کل ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ سبحان اللہ۔ بارش آیا, پانی آیا, آسمان کھل گیا, زمین کھل گئی, تنور کے اندر پانی آ گیا, احادیث میں جو چاروں طرف پانی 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 پانی, لوگوں نے یہ سمجھا ایک نارمل بارش ہے اور تھوڑا سا زیادہ ہو گیا ہے اس لیے کچھ دیر کے بعد یہ پانی تھم جائے گا۔ ان کو کیا معلوم تھا کہ یہ عذاب الہی ہے, یہ پانی نہیں یہ عذاب الہی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں, اللہ اکبر, یا بنی یرکم معنا ولا تکم مع الکافرین, ونادى نوح ربه, مجھے یہی بولنا ہے, ونادى نوح ربه فقال ربی ان ابنی من اہلی وان وعدك الحق وانت احکم الی, ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين, اے میرے لخت جگر, اے میرے جگر کے ٹکڑے, آجا میرے ساتھ کشتی میں بیٹھ جا, چل سوار ہو جا اور کافروں میں سے مت ہو جا۔ قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء,
बेटे का जवाब आ रहा है, नहीं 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 मैं नहीं आऊंगा, मैं इस पहाड़ पर चल जाऊंगा और ये पहाड़ मुझे बचाएगा। हज़रत नूह कहते ला असिम अल्यौम मिन अम्री ला, मेरे जिगर के टुकड़े आज अल्लाह की अजाब से बचाने वाली कोई चीज नहीं है। वहाल बैनहुम अलमौज फकाना मिन अलमुग़रकीन, ये बात बेटे और बाप के बीच में चल रही है, एक मौज आती है और बेटा बाप के सामने डूब के मर जाता है। आप इसे समझिएगा, पहली बात तो इसमें यह है। फिर आयतें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने फौरन अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कर लिया, अल्लाह तबारक व तआला मेरा बेटा इस दुनिया में तो नहीं बच सका। वनादा नूह रब्बहु फकाल रब्बी इन्न इब्नी मिन अहली, अल्लाह हजरत नूह ने आवाज लगाई, हजरत नूह ने दुआ किया है मेरे परवरदिगार। ये आयतें हैं आप जानते हैं, बेशक मेरा बेटा मेरे घर वालों में से है, तेरा वादा सच्चा है, तो अहकमुल हाकिमीन है, यानी उसके आखिरत के लिए हजरत नूह ने दुआ की। सुबहान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े सख्त अंदाज में हजरत नूह अलैहिस्सलाम को डांटा, या नूह इन्नहू लैसा मिन अहली। सोच के देखिएगा, अल्लाह के नबी के बाल अगर पके हैं तो इसमें अल्लाह के नबी ने कितना सोचा होगा। 950 साल जिस पैगंबर ने दावत का काम किया, वो पैगंबर को अल्लाह कह रहा या नूह इन्नहू लैसा मिन अहलिक, वो तुम्हारे घर वालों में से नहीं है, इन्नहू अमलुन गैरु सालिह, इनका अमल अच्छा नहीं था, बेटे का अमल अच्छा नहीं था। ऐसा सवाल मत करो, ऐसा सवाल आइंदा मत करो जिसे तुम जिसका तुम्हें इल्म नहीं है, मैं तुम्हें नसीहत करता हूं वरना तुम जाहिलों में से हो जाओ। इतने सख्त अंदाज में हजरत नूह से कहा जा रहा है, अल्लाह अकबर, इतने सख्त अंदाज में कहा जा रहा है। फिर हजरत नूह ने क्या कहा आप जानते हैं, आयत है सुभान अल्लाह, قال ربي اني اعوذ بك ان اسالك ما ليس لي به علم, नूह कह पड़ रहा है अल्लाह मैं पनाह चाहता हूं, तेरी आइंदा ऐसा सवाल नहीं करूंगा जिसका मुझे इल्म नहीं है, अगर तू ना माफ करे वो इल्ला तगफिर ली, और तू ना रहम करे वो तरहमनी अकुम मिन अल खासिरिन, अल्लाह मैं नुकसान उठाने वालों में से हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह, ये आयतें जरा पढ़िएगा, तर्जमा सुनिएगा और जरा सोचिएगा, जरा दिमाग पे जोर डालिएगा और कुछ चीजों को लेकर आइए जहन के अंदर। पहली चीज, बारिश जो है जहां अल्लाह की नेमत है वहां ये अल्लाह का अजाब हो सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी है, अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिया, जब बारिश हो तो ये दुआ पढ़िएगा, अल्लाह तबारक व तआला नफा देने वाली बारिश। हमने देखा है केरल में क्या हुआ, हमने देखा है बिहार और बंगाल में क्या क्या होता रहता है, बारिश में क्या हो जाता है, हमारी निगाहों के सामने अल्लाह दिखा रहा है, इसलिए यह दुआ पढ़िए। दूसरी बात, मैं इनका बेटा हूं, मैं इनका फला हूं, ये मुझे जन्नत में लेकर चले जाएंगे, जो बदअकीदगी हमारे मुसलमानों में पाई जाती है कि मैं इनके वसीले से निकल जाऊंगा, वो मुझे निकाल लेंगे, ये निकाल लेंगे, मैं उन सारे भाइयों को, ये पारा नंबर 12 सूरह हूद की यह आयत पढ़कर कहना चाहता हूं, हजरत नूह को अल्लाह ने डांटा क्यों, क्यों डांटा अल्लाह तबारक व तआला ने, क्यों अल्लाह ने कहा अमलुन गैरु सालेह, जिसका अमल अच्छा नहीं होगा, जिसका अकीदा अच्छा नहीं होगा, एक जलीलुल कदर पैगंबर को अल्लाह क्यों डांट रहा है। इसलिए मेरे भाई, वो कौन भी हो, कोई भी हो, मन बत्ता बिही अमलुहु लम युसरि बिही नसबुहु, ये हदीस है, नबी की हदीस है, खानदानी रिश्ता अगर अमल सही नहीं है तो नसब से कुछ फायदा नहीं होगा, किसके बेटे हैं वो जरूरी नहीं है। सुभान अल्लाह, नबी के बेटे से बड़े कौन हो सकते हैं, वो जरूरी नहीं है, अमल दुरुस्त करो, ये लेके निकल जाएंगे वो ले, नहीं होगा नहीं होगा, अपना अमल सीधा करो, अमल अच्छा करो, अल्लाह रहम करेगा तो जन्नत मिलेगी, अगर अल्लाह रहम नहीं करेगा तो नहीं मिलेगी, अल्लाह से भीख मांगो। सुभान अल्लाह, ये दूसरी बात है। तीसरी चीज, इसके बाद एक बड़े अंबिया अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, हजरत हूद का जिक्र है, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का और उनकी कौम का तस्किरा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और फरिश्तों का और बच्चे की खुशखबरी देने का, और हज़रत सारा का तस्किरा है, लूत अलैहिस्सलाम का और फरिश्तों का आकर उनको कहना और अज़ाब देना और उनकी बीवी का तस्किरा है, शुएब अलैहिस्सलाम का और कौम शुएब का तस्किरा है, मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का तस्किरा है। फिर इन जिक्र के बाद सुबहान अल्लाह ये आयत करीमा है, बहुत अच्छी आयत करीमा, अगर आज के दर्स में ये ना हो तो शायद यह आज का दर्स नामुकम्मल होगा, आज का दर्स नामुकम्मल होगा। मैं आपके सामने आयत पढ़ता हूं, वाकिम सलाह, नमाज कायम करो, तरफ इन नहर, दिन के दोनों किनारों में, दिन के दोनों किनारों में, वह जुलफम मिन लैल, और रात के कुछ हिस्से में, इन हसनात युजहिबन सय्यिआत, मुअज्जज दोस्तों याद रखो, बेशक नेकियां बुराइयों को खत्म कर देती हैं। अल्लाह अल्लाह कह रहा है, कौन कह रहा है,
अल्लाह कह रहा है कितने भी आप गुनाह किए हुए हों, आप नेकियां करो, गुनाहों को नेकियां मिटा देती हैं, धो देती हैं। ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन, ये नसीहत है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। वस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, आपने आयत सुन ली मेरे भाइयों मेरी बहनों, अभी सुनिएगा ये आयत किन के बारे में उतारी गई। मैं एक हदीस आपके सामने कहना मुनासिब समझता हूँ और उसके बाद, ये हदीस सही बुखारी में है अल्हम्दुलिल्लाह और सही मुस्लिम दोनों में है। कई अहादीस है, मैं एक ही पढ़ूंगा इंशाल्लाह ताला, एक पढ़ूंगा समझने के लिए। हदीस इस तरीके से है, हदीस के रावी हैं इब्ने मसूद, अन इब्ने मसूद قال جاء رجل, ये मुस्लिम में भी है और बुखारी में भी, याद रखना जरा रावियों के इख्तिलाफ के साथ। एक आदमी आया इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी के पास आया। फकाल, वो आदमी आकर कहा, आप समझ सकते हैं ये आदमी एक सहाबी थे रजी अल्लाह अन्हु, उनका नाम नहीं जिक्र किया गया। फकाल या रसूल अल्लाह, उसमें उस आदमी ने आकर कहा अल्लाह के रसूल सल्लम, इन्नी वजद तुम रातन फी बुस्तान, मुझसे गलती हो गई। क्या भाई, एक बाग में एक औरत से मैंने मुलाकात की, ठीक है, पूरी सुनो भाई, पूरी सुनो जरूर, कहीं ऐसा ना हो कि उठ के चले जाओ। फ़फ़ाल तो बिहा कुल्ल शैइन गैर अन्नी लमुजामिअ, मैंने हर चीज़ किया मगर मैं उसके साथ जिमा नहीं किया। ये लफ्ज़ हदीस का है इसलिए मैं खुल के पढ़ रहा हूँ। मेरे से इतना बड़ा गुनाह हो गया, साहबा आते थे, गलती हो गई मुझसे अल्लाह के नबी, मैंने गुनाह यानी मैंने हाथ छुआ, मैंने बोसा, ये किया मैंने, उसके आगे मैं नहीं गया, समझ रहे हैं आप। सुभान अल्लाह, खुद सहाबी कहते हैं कबिल तुहा व लजिम तुहा, मैंने बोसा दिया, मैंने उसको पकड़ा। वलमा फ़अल गैर, इसके अलावा कुछ नहीं किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़फ़अल भी माशीता, अल्लाह के नबी मेरे साथ जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, जो सजा इस्लाम में है, आप मुझे दीजिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे से गलती हो गई। फ़लम यकुल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। फ़ज़ाहब अर्रजुल, बाज़ रिवायतों में आता है जो दूसरी अहादीस मेरे सामने है, वो आदमी सामने से आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा ऐसे किया, वो इधर से आया, वो आदमी चला गया, बहुत इसरार किया, नहीं जवाब मिला तो निकल गया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सामने मौजूद थे। फ़क़ाल उमर, हजरत उमर ने कहा, लक़द सतर अल्लाहु अलैहि लौ सतर अला नफ़्सिही, अल्लाह के नबी जवाब नहीं दे रहे हैं, अल्लाह ने इस पर पर्दा डाला है, अगर ये भी इस पर पर्दा डाल लेता तो बेहतर था। फातबाहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसरहु, अल्लाह के नबी अपनी निगाहों से उसे देख रहे थे, वो जा रहा था, नबी की निगाह उस आदमी पे थी, वो जा रहा था। थुम्मा काल, फिर अल्लाह के नबी ने कहा, रुद्दूहु अलैया, इस आदमी को लेकर आओ भी, वो जो सवाल किया। फरद्दूहु अलैह, उसे लाया गया। फ़क़रा अलैह, अल्लाह के नबी ने कहा, तुम्हारे सवाल का जवाब अल्लाह ने दे दिया है। अल्लाहु अकबर, तुम्हारे सवाल का जवाब क्या? वाकिम सलात तरफ़ इन नहारी वज़ुलफ़ मिन अल्लैल इन अलहसनात युज़हिबन अस्सय्यिआत ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन, तुम्हारे लिए ये आयत है मेरे भाई, सुबह शाम नमाज पढ़ो, ऐसे गुनाह जो होते हैं दिन के रात के एक हिस्से में नमाज पढ़ो, नेकियाँ जो है गुनाहों को धो देती हैं। फ़क़ाल मुआज़, व फी रिवायतिन या रसूल अल्लाह, फिर एक रिवायत में आता है कि वो सहाबी ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये सिर्फ मेरे लिए है? तो हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्लिन्ना सिकाफ, हर मुसलमान के लिए है ये। सुभान अल्लाह, ये हर मुसलमान के लिए, कितनी बड़ी चीज़ है मेरे भाई, कितनी बड़ी चीज़ है। गुनाह होते हैं, हम इंसान हैं। आज ही मैंने तुम्हारे सामने कहा, तीन चीज़ें हमारे साथ लग गई हैं, शैतान लगा हुआ है, नफ्स अम्मारा लगा हुआ है, हुब दुनिया हमारे साथ लगी हुई है, गुनाह होते हैं। एक तौबा व इस्तिगफार करें, बड़े से बड़ा गुनाह अल्लाह माफ़ फरमा देगा इंशाल्लाह, दोबारा उसकी तरफ लौटे नहीं। और दूसरा, एक हदीस में पढ़ता हूँ, जो नेकियाँ हम करते हैं, जो वजू हम बनाते हैं, जो नमाजें हम पढ़ते हैं, इंशाअल्लाह तबारक व ताला इसके ज़रिए से अल्लाह तबारक व ताला हमारे गुनाहों को धोता रहेगा, अल्लाह हमारे गुनाहों को धोता रहेगा। सुभान अल्लाह, मैं एक हदीस आप भाइयों के सामने पढ़कर बात आगे लेकर जाना चाहता हूँ। देखिए, एक दो तीन चार पाँच, इतनी हदीसें हैं इसके ताल्लुक से, इतनी हदीसें हैं इसी एक आयत पर, इतनी हदीसें माशाल्लाह अहले इल्म ने जमा की हैं। मैं एक ही हदीस आपके सामने कहूंगा, सुभान अल्लाह, हदीस क्या है? अन अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब, और यह हदीस भी सही है अल्हम्दुलिल्लाह। अमीरुल मोमिनीन सहाउल अल्बानी फी सहीह सुनन अबी दाऊद, अबू दाऊद सही सुनन अबी दाऊद में यह हदीस मौजूद है।
अली बिन अबी तालिब कहते हैं, कुंतु इदा समितु मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसन नफअनी अल्लाह बिमा शाअ यनफअनी मिन। सहाबा के अल्फाज बड़े प्यारे होते हैं, जब कोई हदीस में नबी से सुनता, अल्लाह तबारक व तआला उससे मुझे उतना फायदा पहुंचाता जितना कि अल्लाह चाहता, सुभान अल्लाह। वइदा हदसनी अनहु अहद, अगर कोई आदमी मुझे कहता कि यह हदीस मैंने नबी से सुनी है, इस्तहलफ्तुहु, मैं उससे कसम लेता, कसम खाकर कहो। देखिए सहाबा भी तहकीक करते, सहाबा भी तहकीक करते, इस्तहलफ्तुहु, फइदा हलफ अली सद्दक्तुहु, अगर वो कसम खाते तो मैं उनकी तस्दीक करता। वह हदसनी अबू बकर, अबू बकर ने मुझे एक हदीस बयान की। वह सदका अबू बकर, और अबू बकर ने सच बयान किया। क्या कहा? अन्नहु समिया रसूलल्लाह, उन्होंने अल्लाह के रसूल को फरमाते हुए सुना है, मा मिन मुस्लिमिन युज़निबु ज़म्बन, जिस मुसलमान से कभी कोई गुनाह हो जाए, फयतवद्दा, फिर वह वजू बनाए, व युसल्ली रकअतैन, और दो रकत नमाज पढ़े, इल्ला गुफिरा लहू, अल्लाह तबारक व तआला उसके उस गुनाह को माफ कर देगा। इसी को कहते हैं सलातुत सलातुत तौबा। क्या कहते हैं? सलातुत तौबा। सुभान अल्लाह। हदीस कहाँ है एक बार मैं पूरा एड्रेस देता हूँ ताकि आप उस पर अमल कर सकें। अल्लाह मुझे और आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुसनद अहमद में हदीस है, अबू दाऊद में हदीस है, तिरमिजी में हदीस है, नसई में हदीस है, इब्ने माजा में हदीस है, सुबहान अल्लाह। और इस हदीस के बारे में वसहहुल अल्बानी, शेख अल्बानी रहिमहुल्लाह ने इसे सही करार दिया है सुनन अबी दाऊद के अंदर। मैंने पूरा एड्रेस तुम्हारे सामने दे दिया, और अबू दाऊद की उस हदीस का नंबर है जिससे शेख अल्बानी ने सही कहा, 1340/6 यह हदीस का नंबर है। मेरे भाइयों, गुनाह के बाद नेकी करना बहुत अच्छी बात। जैसे मैंने कहा, इतनी हदीसें हमारे पास मौजूद है। एक बड़ी प्यारी सी हदीस जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, अल्लाह मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, सुबहान अल्लाह। अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकिल्लाह हैतुमा कुन, ऐ अबू जर जहां भी रहो अल्लाह से डरो, वअतबिउस सय्यतिल हसना वअतबिउस सय्यतल हसना तमहुहा, और अगर कभी गुनाह हो जाए तो फौरन नेकी कर लो, तमहुहा, वो नेकी गुनाह को मिटा देती है, रब रब कर देती है। वह खालिकिन नास अभी खुलुकिन हसन, और लोगों के साथ हुस्न अखलाक से पेश आओ। कितनी अच्छी बात है, अल्लाह मुझे और आपको इस पे अमल की तौफीक अता फरमाए। सूरह हूद में ये बातें हैं, वक्त हमारे पास नहीं है इसलिए मैं जल्दी जल्दी चलता हूँ। एक चीज़ आपके सामने बयान कर कर मैं उसके बाद इंशाल्लाह तबारक व तआला सूरह यूसुफ की एक दो बातों के साथ आज का ये मुख्तसर दर्स इंशाल्लाह मैं ख़त्म करता हूँ। कहानियाँ और स्टोरीज कुरान में क्यों पेश की गई हैं, मकसद क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह तबारक व तआला, ये बहुत अहम चीज़ है। सूरह यूसुफ के आखिर में भी ये आ रहा है, सेम टॉपिक आ रहा है, मगर यहाँ फिर भी सुन लीजिएगा। पता नहीं वहाँ जहन में आएगी बात नहीं आएगी, मालूम नहीं। क्यों अल्लाह ने पेश किए हैं किस्से? इतने किस्से हैं, इतने किस्सों के नाम हैं। अल्लाह ने कुरान में कहा, वकुल नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल मा नुसब्बितु बिही फुआदक, अल्लाह तबारक व तआला ने नबियों के किस्से इसलिए पेश किए हैं ताकि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप साबित कदम रहें, आपको आपके दिल को मजबूती मिले। सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी बात है। अगर ये चीज आपके साथ हो रही है तो फिर ये नई नहीं है, इससे पहले नबियों के साथ भी ऐसा हुआ है। ये बताने के लिए अल्लाह ने कुरान मजीद में नबियों के किस्से पेश किए गए हैं। उसको एक लफ्ज में अगर मैं कहूं, साबित कदमी के लिए, क्या कहते हैं इसको? इस्तिकामत के लिए। यही चीज मेरे लिए भी है और यही चीज आपके लिए भी है। नबियों के किस्से पढ़ने का जो अंदाज होना चाहिए, वो अंदाज ये होना चाहिए कि अगर आज हम पर परेशानियां आ रही हैं, इससे पहले इन नबियों पर भी परेशानियां आई हैं, बल्कि हमसे ज्यादा आई हैं, और पुराने मुसलमानों पर भी आई हैं। ये साबित कदमी जब पड़ता है आदमी, उसका दीन मजबूत होता है, उसे इस्तिकामत नसीब होती है। ये कहा गया है आयत नंबर 120 के अंदर। अल्लाह हमें अंबिया के किस्सों को इसी नहज से पढ़ने की अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फरमाए। चलिए एक बात, सूरह यूसुफ की 50/2 आयतें, इंशाल्लाह कल मैं इस सूरह यूसुफ के इस पूरे वाक़े को मैं लूँगा इंशाल्लाह तबारक व तआला, इसलिए कि और बहुत सारी आयतें सूरह यूसुफ की कल के पारे में भी हैं। एक बात पर बात मैं इंशाल्लाह तबारक व तआला मुकम्मल करना चाहूँगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम का जब जिक्र आता है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जब जिक्र आता है, कुछ चीज़ें हमारे जहन के अंदर होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में है, खुद कुरान जो कहता है
इनके किस्से में मुसलमानों तुम्हारे लिए बहुत बड़ी बड़ी निशानियां हैं। हजरत यूसुफ के किस्से में हमारे लिए बड़ी क्या निशानियां हैं, कल गिनाऊंगा इंशाल्लाह, आने वाले दर्स में गिनाऊंगा, एक दो तीन ऐसे गिनाते जाऊंगा इंशाल्लाह तबारक व ताला। आज एक बात मुझे कहकर बात खत्म करनी है इंशाल्लाह ताला, वो ये है, सहाबा इकराम ने सवाल किया, मैं हदीस पढ़ता हूं आप भाइयों के सामने। सहाबा का सवाल क्या था, अन इब्ने उमर, इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, एक दूसरी हदीस है अबू हुरैरा भी है, यानी दोनों सहाबी हैं, और बुखारी की हदीस, सही बुखारी में है हदीस ये। सुइला रसूलुल्लाह, अबू हुरैरा कहते हैं अल्लाह के नबी से सवाल किया गया, ये आज के दर्स की इंशाअल्लाह ताला आखिरी बात है। अय्युन नास अकरम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे शरीफ कौन है, बोलते नहीं हम लोग, हमें मामूली लोग नहीं, हमें हमारे वालिद ये थे, उनके वालिद ये थे, उनके हमारे परदादा ऐसे थे, ऐसा सभी बोलने वालों के लिए ये सही बुखारी की हदीस एक बहुत अच्छा जवाब है, एक बहुत अच्छा जवाब है। कहते हैं अबू हुरैरा अल्लाह के नबी से पूछा गया रज़ी अल्लाह अन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युन नास अकरम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा शरीफ कौन है। قال اكرمهم عند الله اتقاهم, अल्लाह के नबी ने जवाब दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के पास सबसे ज्यादा मुत्तकी जो आदमी है वो सबसे ज्यादा अल्लाह के पास शरीफ है, बाइज्जत है। قالوا ليس عن هذا نسألك, अल्लाह के नबी हमारा ये सवाल नहीं है, हम ये नहीं पूछ रहे हैं। तो फिर नबी ने जवाब दिया अकरम الناس यूसुफ, लोगों में सबसे ज्यादा अगर कोई शरीफ है, कहते हैं कि खानदान के, तो फिर वो यूसुफ हैं, नबीउल्लाह अल्लाह के नबी हैं, इब्नु नबीउल्लाह अल्लाह के नबी के बेटे हैं, इब्नु नबीउल्लाह अल्लाह के नबी के बेटे हैं, इब्नु खलीलुल्लाह अल्लाह के खलील के बेटे हैं, इससे बेहतर खानदान होगा, खुद भी नबी, बाप भी नबी, दादा भी नबी, परदादा भी नबी, खुद भी नबी, बाप भी नबी, दादा भी नबी, परदादा भी नबी। तो फिर सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा सवाल ये नहीं था, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरा जवाब उनको अरब के बारे में दिया, खियारुकुम फिल जाहिलियत खियारुकुम फिल इस्लाम इदा फकहु, जाहिलियत में जो लोग अच्छे होते हैं वो इस्लाम लाने के बाद भी वो अच्छाइयां उनके अंदर बाकी रहती हैं, आपने एक तीसरा जवाब दिया। मुझे इसमें यह कहना है अल्लाह के नबी का एक बीच का जो जवाब है वो ये है, खानदान के एतबार से अगर कोई लोग जो बहुत कुछ बोलते हैं ना, बहुत कुछ बड़ाइयां बयान करते हैं, हमारे दादा ये थे, हमारे अब्बा ये नहीं, खानदान के एतबार से अगर अल्लाह के नबी खुद कह रहे हैं अकरम अगर कोई है, शरीफ अगर कोई है, अगर किसी को कह सकते हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं वो हजरत यूसुफ है, करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम, कैसा है लफ्ज, अल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम, यूसुफ इब्न याकूब इब्न इसहाक इब्न इब्राहिम, ये हमारे नबी की जबान से निकला है, सुभान अल्लाह, अल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम, यूसुफ इब्न याकूब इब्न इसहाक इब्न इब्राहिम। इसलिए मेरे भाई बड़ाई मत कीजिएगा, बड़ाई मत कीजिएगा, ठीक है, तकवा ये अहम चीज है। जब हजरत यूसुफ का नाम आता है ये एक बड़ी बात है जो सूरह यूसुफ में पेश की गई है। दूसरी बात, सूरह यूसुफ के अंदर किस्सा शुरू होने से पहले ये बात जहन में रखना है, ठीक है। दूसरी चीज, खुद अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे हमारे भाइयों से मैं कहना चाहूंगा इंशाअल्लाह तबारक व ताला, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकद उतिया, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को और उनकी मां को, मैं हदीस पढ़ूंगा आपके सामने, हदीस मेरे सामने है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए, सही मुस्लिम की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैंने हजरत यूसुफ को तीसरे आसमान में देखा, कहां थे, तीसरे आसमान में। अब नबी का लफ्ज सुनिए, फैजा हुआ कद उतिया शत्रुल हुसन, मैं क्या देख रहा हूं, उनको आधी खूबसूरती दी गई है, अल्लाहु अकबर, कितनी आधी खूबसूरती, सही मुस्लिम 160 पर 2 हदीस का नंबर है, सुभान अल्लाह, और ये हदीस आइंदा भी आपके सामने आएगी, खूब बे इंतहा खूबसूरत, अल्लाहु अकबर, बे इंतहा खूबसूरत, एक तो खानदान भी शरीफ और खूबसूरत भी बे इंतहा खूबसूरत, सुभान अल्लाह, खुद नबी कह रहे हैं शत्रुल हुसन, आपने वो मशहूर हदीस सुना है ना, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है, यही लफ्ज नबी ने इस्तेमाल फरमाया, मैंने तीसरे आसमान में उनको देखा है, वाकईतन बड़े खूबसूरत हैं वो, बहुत अल्लाह ने खूबसूरती दी है। अभी चलिए हमारे और आपके लिए किस्सा मैं नहीं कहूंगा, किस्सा आप जानते हैं, हजरत यूसुफ का किस्सा नहीं कहूंगा, आप जानते हैं, मुझे उसकी जरूरत नहीं है,
मैं वो आयत पढ़ूंगा जो सातवें नंबर की आयत है। इस किस्से में मुसलमानों के लिए इबरत क्या है, वो इबरतें गिनाऊंगा इंशाल्लाह कल के दरस में। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह तबारक व ताला कहने से ज़्यादा, सुनने से ज़्यादा अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला अमल करने वाला मुसलमान बनाए, अल्लाह मुत्तकी मुसलमान बनाए। अल्लाह तबारक व ताला अगर गुनाह हमसे अगर क्या हुए हैं, हकीकत में हुए हैं, अल्लाह हमें नेकियां करने की तौफीक दे ताकि हम उन गुनाहों को मिटा सकें, हम उन गुनाहों को धो सकें। अल्लाह तबारक व ताला तीन चीज़ें जो अहले इल्म मुफस्सरीन का मानना है हमारे बदन में रख दी गई हैं, हमें गुनाहों पर उभारती हैं, अल्लाह हमें उन्हें शिकस्त देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें उन्हें हरा कर अल्लाह के रास्ते में अल्लाह ताला हमें जीने की तौफीक अता फरमाए। और पहली जो बात है, सुभान अल्लाह, रिस्क के लिए आदमी हलाल हराम कोई चीज़ नहीं देखता। फारसी जबान का एक लफ्ज़ है, हर से आए दर घसीट, आम बाशद या कभी जो भी आता घसीट ले, आम भी मिला तो घसीट ले, कबीत भी मिला तो घसीट ले। अल्लाह हमें ऐसा ना बनाए, अल्लाह तबारक व ताला हमें हलाल रिस्क पर इक्तिफा करने वाला सच्चा और पक्का मुसलमान बनाए। इसके साथ साथ मेरे भाइयों, इस माह मुबारक के अंदर मैं दुआ करता हूँ हर उस मुसलमान के लिए जो मजबूर है, बल्कि हर मजबूर के लिए, चाहे वो मुसलमान हो या गैर हो, अल्लाह हर मजबूर भाई की मजबूरी को अल्लाह दूर फरमाए। अल्लाह हर परेशान हाल भाई की परेशानी को दूर फरमाए। अल्लाह हर मकरूज भाई के सर से अल्लाह कर्ज के बोझ को दूर फरमाए। अल्लाह बीमारियों को इस दुनिया से दूर फरमाए। अल्लाह इस दुनिया से करोना वायरस जैसी बीमारी को अल्लाह पाक दूर फरमाए। और सबसे अहम चीज़, अल्लाह इस मुल्क में हम मुसलमान भाइयों को इज्जत अता फरमाए, अल्लाह इस्लाम को इज्जत अता फरमाए। अल्लाह नफरत बैठ गई है हमारे भाइयों के अंदर, बिरादरान वतन में, अल्लाह चाहे तो ये नफरत मोहब्बत में बदल सकती है। अल्लाह उनके सीनों से नफरतों को हटाए, अल्लाह हमारे ताल्लुक से उनके सीनों में अल्लाह मोहब्बत को बिठाए। अल्लाह सही इस्लाम की पहचान और सही इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला उन तक पहुँचाए, और अल्लाह हमें तौफीक दे पहुँचाने की। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।